बाराबंकी के फतेहपुर थाना क्षेत्र के ग्राम खेरिया में एक ही आवारा कुत्ते ने गांव में भयावह स्थिति पैदा कर दी। यह कुत्ता बिना किसी वजह के अचानक लोगों को काटने लगा। देखते ही देखते उसने गांव के कई लोगों को बारी बारी से हमला कर गंभीर रूप से घायल करा। घायलों में 13 वर्षीय देवांश चौहान पुत्र राम संजीवन और 60 वर्षीय मीकू लाल पुत्र मूलचंद दोनों निवासी खेरिया शामिल है। इनके अलावा गांव के अन्य लोगों को भी कुत्ते ने काट दिया है, जिसकी पहचान की प्रक्रिया जारी है। स्थानीय लोगों के अनुसार सुबह करीबन 10 बजे कुत्ता अलग अलग गली और घरों के आसपास घूम रहा था। अचानक लोगों पर झपट पड़ा और कुछ ही घंटों में उसने कई ग्रामीणों को घायल भी कर दिया है। अफरा तफरी मची।